सलाम। मेरा नाम है नसीन सिख्ती और मैं लाई हूँ आप सबके लिए एक बहुत ही मुख्तलिफ, मज़ेदार और हंसाता शो। इस शो में आपके लिए पेश की जाएगी कॉमेडी कॉमेडी। इस शो में आप मिलेंगे बाबा बर्डी से, जो कि आपको सदियों पुराने आजमूदा तिब्बी इलाज और टोटके बताएंगे। इनके साथ होगी उनकी बर्डी फैमिली, जिसमें आपकी मुलाकात होगी पापा बर्डी से, मामा बर्डी से और उन सबका लाडला क्यूट बर्डी और क्यूटी से। इन सब की नोक झोंक में आपको मिलेगा हंसने हंसाने का मौका, और इसके साथ साथ आपको मिलेगा रोज़मर्रा ज़िंदगी के जिस्मानी अमराज और मसाइल का सस्ता, आसान और शाफी इलाज, और ऐसे ऐसे नायाब टोटके जो जिस्मानी और जिनसी अमराज को दूर करने और उन मसाइल को हल करने में सदियों से आजमूदा हैं। ऐसे घरेलू और तिब्बी टोटके जिनके इस्तेमाल से न सिर्फ आपको शिफा मिलेगी, बल्कि आपके डॉक्टरी इलाज के हज़ारों रुपये बचत भी होगी। बाबा बर्डी न सिर्फ इलाज और टोटका बताएंगे, बल्कि उसको बनाने का तरीका और उसको बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करना भी बताएंगे। ये मज़ेदार और मुख्तलिफ शो खुद भी देखें और अपने तमाम मिलने वालों को भी शेयर करें और सब्सक्राइब करें और लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें। सलाम बाले, क्या हाल है? सलाम बोंगे। यार तुम भी मुझे बोंगा कहते हो, सोचा न था। यार बस तुम्हें देखते ही एक ही नाम जहन में आता है और वो नाम है बोंगा। बोंगे मैं बहुत परेशान हूँ। क्या बात है, क्यों परेशान हो, क्या हुआ? यार मेरा बेटा सुबह उठते ही 20-20 छींके मारता है। उसको मिट्टी से एलर्जी है, पेट की खुशबू से एलर्जी है, हत्ता के मौसम बदलने से भी उसकी छींकें शुरू हो जाती हैं। इसके लिए तुम्हें मासी नसीहते से राब्ता करना होगा। वो किसी उल्लू बाबा को जानती है जो सदियों पुराने टोटके और नुस्खे जानता है और शहर से दूर घने जंगलात में अपनी बर्डी फैमिली के साथ रहता है। एक दफा मुझे भी मैदे और दिमाग की कमजोरी की बीमारी हुई थी और मैं उसके बताए हुए नुस्खे से ठीक हो गया था। अब मैं मासी नसीहते को कहाँ तलाश करूँ? इसकी जरूरत नहीं, क्योंकि वो देखो, वो सामने मासी आ रही है। सलाम मासी, ये बाले को तुमसे कुछ काम है। सलाम। क्या बात है बाले, परेशान लगते हो? हाँ मासी, क्या तुम मुझे उल्लू बाबा के पास लेकर जा सकती हो? क्यों नहीं, कल सुबह सवेरे मेरे साथ चलना। याद रखना, उल्लू को उल्लू ना कहना, बर्डी कहना। हेलो बर्डी, हेलो बर्डी, हेलो बर्डी। मासी, ये सारे उल्लू तो सो रहे हैं। ये किस गुस्ताख ने हमें उल्लू कहकर बुलाया? सॉरी बाबा बर्डी, ये मेरा पड़ोसी है बाला, इसको कुछ मसला है, उसके इलाज के लिए आया है। बाले चल अपना मसला बयान कर बाबा बर्डी को, और जरा तमीज से। मोहतरम जनाब उल्लू। उल्लू नहीं, उल्लू नहीं, बर्डी कहो, बाबा बर्डी। लो जी, डिज्नी की फिल्में देख देख कर अब उल्लू भी अपने आप को बर्डी कहते हैं। मासी भी कैसे कैसे लोग लेकर आती है। लम्बा नाक तो बड़ा मुंह, पता नहीं कितों आ गया है तू। क्या नाक है भाई? नसीहते, तू एक से एक नमूना लेकर आती है। क्यों भाई डोडी? बिकु बिकु बाजी, बिकु बिकु, बिकु बिकु बाजी, बिकु बिकु। लो जी उल्लू का अगवा डड्डू। क्या नाक के तेरा भाई? एडा लम्बा नाक के बच्चियां पी पा दे, एदा कोई फायदा तो लै। बाबा जी तो लगता बब्बू बरान और ईमानुल्लाह के शागिर्द ने। मुझे नहीं पता था कि उल्लू भी बब्बू बरान और ईमानुल्लाह के ड्रामे देखते हैं। अब तुमने मुझे उल्लू कहा तो मैंने तेरे इसी लंबे नाक पर मिट कर देनी है। मासी तू ही इसको समझा। मासी? मासी कैसे कहा है? मेरे बुजुर्ग तुमसे आकर नुस्खे लेते थे, और जो तुमने मासी किया तो मैं तेरे पर नोच लेने ने। मैंने सिर्फ नसीहतें कहकर बुलाया कर। क्यों टोडी? बिकु बिकु मासी जी, बिकु बिकु, बिकु बिकु मासी जी, बिकु बिकु। है
ये क्या बोला? बाबा का डड्डू भी बगल लगाई है। अब्बा जी मजा आया जे। ना चले किसी नदी पर। चुप करो बेशर्मो, चलो अपना मसला बताओ लम्बे नाक बोले। मेरे तालिब इल्म बेटे को सख्त एलर्जी हो गई है। मेरा बेटा सुबह उठते ही दर्जनों के हिसाब से चींके मारता है। उसको मिट्टी से एलर्जी है, पेट की खुशबू से एलर्जी है, हत्ता के मौसम बदलने से भी उसकी चींकें शुरू हो जाती हैं। जो ही पढ़ने के लिए बैठता है नाक और आंखों से पानी बहना शुरू हो जाता है और चींकें आने लगती हैं। कोई दवाई चंद घंटे से ज्यादा असर नहीं करती। उसका कोई सस्ता आसान और आजमूदा इलाज है तो दे दें। इसका बिल्कुल इलाज है लम्बे नाक वाले। अब मुझे तुमसे हमदर्दी हो गई है तो फिर गौर से देखो, सुनो और जानो। ये दवा एलर्जी और छींकों का मुजर्रब इलाज है। इसके लिए जो अज्जा दरकार है वो मंदरजा झैल है। कस्ते शीरी 1 छटाक यानी 60 ग्राम, कलौंजी 1 चम्मच टेबल स्पून। कस्ते शीरी को धोना नहीं है, दोनों चीजों को अच्छी तरह साफ करके ग्राइंड करके मिक्स कर लें। सुबह शाम आधा या 1 टीस्पून पानी के साथ दें। 2-3 खुराकों से ही बेहतरी आ जाती है। 2 हफ्ते मुसलसल खाने से सख्त एलर्जी बिल्कुल खत्म हो जाती है और शिफा मिलती है। अक्सर मरीजों को दोबारा एलर्जी की शिकायत नहीं होती। क्यों वाले, क्या हाल है? मासी मेरा काम तो हो गया। बिक्कू बिक्कू पाजी सब्सक्राइब कर दियो पाजी, लाइक शेयर कर दियो पाजी। बिक्कू बिक्कू। स्पेशल टिप फ्रॉम मासी नसीहते। मेरे प्यारे नाजरीन, अगर आप मजीद कई बीमारियों से बचना चाहते हैं तो एक चुटकी कलौंजी नहार मुंह खाने का मामूल बना लें। क्यों टोटी? बिक्कू बिक्कू मासी जी, बिक्कू बिक्कू, बिक्कू बिक्कू मासी जी, बिक्कू बिक्कू। खुश रहें, तंदुरुस्त रहें।